प्रदेश में 23 बच्चों की डेथ सिर्फ और सिर्फ लैक ऑफ मेडिकल सेफ्टी की वजह से हुई है। कफ सिरप जिसे हम बिना सोचे समझे सर्दी बरसात में न जाने कितनी बार पी चुके हैं। किसे पता था कि इतनी सी बॉटल 23 लोगों की डेथ का रीज़न बनी। ऐसा क्या है इस कफ सिरप में, आइए समझते हैं। कफ सिरप की बात करते हैं। कफ सिरप में एक केमिकल होता है DEG यानी कि डाई इथाइल ग्लाइकॉल। ये बेसिकली एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है और इंडस्ट्रीज में यूज़ होता है। ऐसा नहीं है कि कोल्ड कफ सिरप में ये यूज़ ही नहीं होता है, लगभग हर कोल्ड सिरप में ये यूज़ होता है, लेकिन एक रीजनेबल क्वांटिटी में। लेकिन अभी जो केसेस सामने आए हैं MP और राजस्थान के, वहाँ पे इसका कंपोजिशन 48.6% विच इज़ 500 टाइम्स मोर देन द परमिसिबल लिमिट। ये केमिकल बहुत हार्मफुल है, स्पेशली टू द किडनीज एंड टॉक्सिसिटी रिलेटेड इश्यूज। जो 23 लोगों की डेथ हुई है उसका मेन रीजन भी यही है, रैपिड किडनी फेलियर एंड स्पेशली फॉर द चिल्ड्रन बिलो एज 5। ये उनकी किडनीज हाईली वनरेबल होती है टू एनी काइंड ऑफ टॉक्सिक मीडिया। स्टेट गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान एंड MP ने बैन लगा दिया है सिरप पे, इन्वेस्टिगेशंस चालू है एंड मैन्युफैक्चरर्स को रिपीटेडली अरेस्ट किया जा रहा है। As of now, 11 October को Ranganathan, who is the owner of Tamil Nadu Streets and Pharmaceutical Company, को अरेस्ट किया गया है